राधे राधे। आज का वीडियो सभी खर्राटे भरने वालों के लिए है और 7 दिन के अंदर अंदर अगर आप मेरा ये वीडियो फॉलो कर लो, हर रोज प्रैक्टिस कर लो और खाने पीने का भी एंड में टिप्स बताऊंगी, तो 7 डेज के अंदर अंदर खर्राटे अपने घर में बैठे बैठे बंद किए जा सकते हैं। ओवर क्लेम नहीं कर रहे, करके देख लीजिए, फिर मुझे रिप्लाई कीजिएगा। देखिए, खर्राटे जो है, ये जो पैसेज है ना, इसके एयरवेज जो है इसके ब्लॉकेज की वजह से है। तो इसे खोलने के लिए 3-4 सिर्फ आसनास बताऊंगी। हाँ, वेट थोड़ा कम करना पड़ेगा, हैवी वेट वालों को ये तकलीफ रहती है। ओके, तो पहले आसन, फिर प्राणायाम कौन से करने हैं, और फिर अंत में क्या भोजन खाएं और क्या ना खाएं। पहले लिख के बताओ, आप लोगों को आते हैं खराटे, या घर में कोई है जिसके खराटों की वजह से बाकी लोग भी नहीं सो पाते? तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले भुजंग आसन तो भैया हर चीज की सोल्यूशन है। कैसे करते हैं, मॉडिफाइड वे भी सीख लो और करो करो मेरे साथ कर लो। मॉडिफाइड इज, अगर हाथों के, वैसे हाथों पर वेट नहीं डालना। भुजंगासन रीढ़ की हड्डी की सपोर्ट से उठाना है, ये सिर्फ सपोर्ट के लिए है। ओके, एंड डाउन, बस इनहेल, गर्दन पीछे, एक्सहेल डाउन, इनहेल अप, एक्सहेल डाउन। हिप्स को ढीला छोड़ के, जिससे नहीं उठा जाता वो ऐसे आएगा, ऐसे रखो और खींचो ऊपर गर्दन। इनहेल ऊपर, एक्सहेल नीचे, इनहेल ऊपर, एक्सहेल नीचे। तो कितनी देर करना है? कम से कम 10 मिनट। वेट भी कम हो जाएगा। इस तरह से। तो ये हो गया आपका पहला आसन। होमवर्क है 10 मिनट का, टोटल आधे घंटे का काम करना है बस। अच्छा, अब आ जाओ पीठ के बल। पीठ के बल लेट गए और सबसे पहले करेंगे सेतु बंद। सेतु बंद के लिए हाथ अगर एंकल तक जाते हैं बहुत अच्छी बात है, नहीं जाते कोई दुपट्टा कोई स्कार्फ ले लो, तो भी नहीं जाते साइड में हाथ रखो, ऊपर उठाओ और नीचे ले जाओ। इनहेल करते हुए हिप्स को उठाओ, एक्सहेल करते हुए नीचे। मूवमेंट के साथ करो, सांसों के साथ। चलो लेट्स स्टार्ट, आ जाइए। 10 मिनट ये करना है। जिनको घुटनों में दर्द प्रेशर आ रहा हो, थोड़ा घुटने दूर रख के कर लो। हाथ यहां रख लो, नीचे रख लो, ये लो, कंधों पर आ जाओ। ये सब बताने का मकसद है कि सारे पोस्चर ये वाले ठीक है। बहुत बार हम घबरा के करते ही नहीं। चलो करते रहो, करना है सांसों के साथ, राइट। फिर अंत में थोड़ी देर के लिए रोक लेना है। चलो, ये हो गया आपका सेतु बंद। तीसरा आसन जो आपको करना है, 3 ही आसन है, वो करना है फिश पोज। फिश पोज के मॉडिफाइड वे है। अगर क्रॉस लेग से नहीं होता, पद्मासन से नहीं होता, लेग सीधी रखो, एल्बोज पर आओ, इस तरह वेट पर आ जाओ, ठीक है। और गर्दन को रोल करके नीचे लगाओ, ये क्राउन को नीचे लगा लो यहां, और होल्ड करो। अब अगर ये दिक्कत हो तो इस तरह के ब्लॉक्स बड़े सस्ते मिलते हैं बाजार में, एक ले लो। क्या करना है, अपर बैक के नीचे रखो, राइट। अच्छा, ये देखो अंदाजे से अपर बैक, ये आई एम श्योर आई एम विजिबल, और हेड को रोल किया पीछे। अब आप ज्यादा देर होल्ड कर पाओगे। रोल करके ये जो है ना क्राउन, ये नीचे लगाना है, एल्बोज डाउन, हाथ यहां रख लो, बेली पर नहीं, यहां, और होल्ड। नॉर्मल ब्रीदिंग, चेस्ट ओपन, और जब वापस आना है हेड को सहारा देकर उठाना है और फिर आपने वापस आना है, राइट। तो ये कितनी देर, ये भी होल्डिंग, 1-1 मिनट की होल्डिंग करो, कम से कम 10 मिनट करो। चलो जी, आगे आ गए, ठीक है। तो 3 ही आसन आधे घंटे के, और 5-10 मिनट का प्राणायाम जरूर करो। जितना अच्छा, जितना ज्यादा करोगे अपने लिए, उतने जल्दी स्वस्थ हो जाओगे। सिंहासन, जिसे बोला जाता है लायन पोज, वो किया करें। क्रॉस लेग्ड भी किया जा सकता है और पद्मासन में भी, अर्ध में भी कर सकते हैं। क्या करना है, नाउ इस तरह से बैठ गए, सिंह की तरह गर्जना, ठीक है। आगे रखा और टंग को बाहर निकालना है,
ऑकवर्ड है, क्या लग रहा है, हम कैसे लगेंगे, ये विचार कर लो या फिर अपने आप को स्वास्थ्य दे दो। ये कम से कम 10-12 बार करो। इससे आपका ये जो पैसेज है क्लियर होगा, साइनस की प्रॉब्लम्स भी लोगों को ठीक हो जाती हैं। एंड कंप्लीट जोर के साथ, आंखें खोलकर साथ में फ्लो के साथ करना है। कोई हंस रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये हो गए। अब प्राणायाम में आपके लिए बहुत ही बढ़िया है 2 प्राणायाम। अनुलोम विलोम किया करें। कैसे करना है अनुलोम विलोम? 2 जो फिंगर हैं वो यहां रखिए थर्ड आई पर, और थंब से बंद करेंगे आप राइट नॉस्ट्रिल, और रिंग फिंगर से बंद करेंगे लेफ्ट नॉस्ट्रिल। लेफ्ट से इनहेल, राइट से एक्सेल, राइट से इनहेल, लेफ्ट से एक्सेल। एक बार राउंड करके दिखाती हूँ। पूरा राउंड माना जाएगा। इधर से लिया, इधर छोड़ा, फिर इधर से लिया, इधर छोड़ा, एक राउंड। अनुलोम विलोम जब भी करना है 3 मिनट कम से कम करना है। ओके, चलो एक बार करें, आ जाए। और सांस इतना धीरे लेना है कि आपको भी ना सुनाई दे, और आपको सिर्फ महसूस हो ब्रीद इन एंड ब्रीद आउट। ओके, इधर से भरा, होल्ड किया, और इधर से एक्सेल किया, राइट से एक्सेल। जब एक्सेल हो, बेली ऑटोमेटिकली खाली हो रही है तो अंदर जाएगी। अब भरना है राइट से, गहरा, सूक्ष्म, बहुत छोटा। फिर राइट को बंद किया, लेफ्ट से बाहर। बेली इन। इस तरह से देखो, सांसें शांत हो गई ना। तो इस तरह से अनुलोम विलोम 3 मिनट्स। 3 मिनट्स में ऑन एन एवरेज 7 से 10 राउंड्स, डिपेंड्स आप कितना गहरा ले रहे हो, इतने लिए जाते हैं। और क्लोज करो हमेशा, बस ये इतना पोस्चर है। अब करना है भ्रामरी। भ्रामरी के लिए एक तो तरीका है, आप पूरा इस पर मतलब इस तरह फेस पर पूरे हाथों को टिकाकर कान बंद करके करें तो इंप्रेशन और अच्छा आएगा। कैसे होता है एक बार सीख लेते हैं। 2 पहली फिंगर्स, एक आईलिड के ऊपर, एक आईब्रो के ऊपर, ठीक है, ये यहां फिट होती है। तीसरी नॉस्ट्रिल के दाएं बाएं, बंद नहीं करने, सिर्फ रखना है। चौथी लिप्स के ऊपर, और फिर कान बंद। अभी बंद करने से पहले, कान बंद करने के बाद आपको ओम ध्वनि करना है, ठीक है। वैसे तो ये लाउड होना चाहिए ध्वनि, लेकिन रूड नहीं होना चाहिए। दोनों में फर्क होता है, ठीक है। ये रूड है, ये फर्म है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि ध्वनि जैसी है वो थोड़ी फर्म होनी चाहिए। तभी आपके अंदर की जो तरंगे हैं, ब्रेन के अंदर बहुत सारी तरंगे हैं, वो एक्टिवेट हो जाएंगी, वो मन को शांत करेंगी। ऑल राइट, सो एक बार करिए मेरे साथ, हम 3 बार इसे करेंगे। अच्छा, जिनको लगता है कि ये कैसे रखना है, कैसे हाथ थक जाएंगे, तो हाथ नीचे रखो, वैसे ही साउंड करो तो भी इफेक्टिव है। चलिए 3 बार करके वापस आएंगे। लेट्स स्टार्ट। वापस आए। जैसे ही आप कानों को बंद करते हैं, आपका कनेक्शन बाहर से टूटता है और आप इनवर्ड टर्न हो जाते हैं। और देखिए मन कितना शांत हो गया है। 3 बार करने से आप कम से कम 10 बार किया करें, ठीक है। तो आपने बंद किया, बाहर की आवाजें डिस्कनेक्ट हो गई, आपको केवल और केवल अपनी ध्वनि सुनाई दे रही है, और वो आपको शांत करती है, नसों को शांत करती है, इन्फ्लेमेशन कम करती है। अब ये तो टेस्ट हो चुका है, रिसर्चर्स ने बता दिया।
अब नोट करो भोजन, ओके, और सब तक पहुंचाओ इस वीडियो को। भोजन में क्या आपको नहीं खाना चाहिए, पहले उसको नोट करते हैं। अल्कोहल अगर लेते हैं प्लीज अवॉइड करें। मैं कम तो नहीं कहूंगी, बंद करना होगा तभी खर्राटे बंद होंगे। डेयरी प्रोडक्ट्स आपको कम लेने चाहिए। तीसरा, भारी खाना अवॉइड किया करें। बहुत हैवी मील आपको डाइजेशन में दिक्कत देगा, इसलिए, एंड स्पेशली एट नाइट। ऑलराइट। अच्छा, वेट कम करना है जैसा कि मैंने कहा, और एक तरफ करवट लेकर सोए। ज्यादातर खर्राटे जब हम सीधा लेटते हैं तब ज्यादा आते हैं। नोट किया है आपने कभी? लिख के बताओ। एक तरफ लेफ्ट साइड करवट लेकर सोए। अब सोते सोते आप थोड़ा सा सेंटर में आ गए, रियलाइज हुआ मैं खर्राटे भर रहा हूं, पता होता है, तभी तो नींद कच्ची रहती, फिर टर्न ले लिया। और जल्दी खाना खा लें, शाम का 7 बजे तक अपना भोजन ले लें, तो भी आपके खर्राटों पर इफेक्ट नजर आएगा। क्या खाना चाहिए? फ्रूट्स खाइए, ओमेगा 3 डाइट लीजिए, हनी अपनी डाइट में किसी तरह से ऐड करें, हर्बल टी पिया करें चाय कॉफी की बजाय, हल्दी का सेवन करें। ओके, ये सारी चीजें आपको रिलैक्स करेंगी, पैसेज को क्लियर करने में मदद करेंगी, इन्फ्लेमेशन कम करेंगी, खर्राटे बंद हो जाएंगे। एंड आई सेड 7 डेज में ट्राई करके देख लो और सबके साथ शेयर कर दो। राधे राधे।